ऐसी कैंडी अगर आपने अभी तक नहीं बनाई तो अभी बना लो, इससे पहले कि सर्दी जुकाम और बुखार का मौसम आ जाए। जी हाँ, ये है आयुर्वेदिक कैंडी जो सर्दी जुकाम बुखार से बचाती है बिना किसी केमिकल के। बच्चे हो या बूढ़े, हर कोई इसे पसंद करेगा क्योंकि इसका स्वाद और असर दोनों ही कमाल का है। अब मेडिकल स्टोर से सर्दी जुकाम की कैंडी लाना बंद करो और घर के नुस्खे सीखकर अपनी इम्यूनिटी बढ़ाओ। ऐसी ही टेस्टी रेसिपीज एंड हेल्दी नुस्खे देखने के लिए फॉलो जरूर करना। एंड कैंडी कैसी लगी कमेंट्स में जरूर बताएं।